नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने चैनल पे नॉर्मली होने वाले सर्दी और ज़ुकाम जिनसे पब्लिक ज़्यादा करके डरते हैं, जो कि कोरोना और ये सब के अभी के जो चक्कर चल रहे हैं उसके लिए होम रेमेडीज़ बताने वाला हूँ आपको। आयुर्वेदिक हर्बल मेडिसिन जिन्हें काढ़ा भी कहते हैं, वो घर में कैसे बनाएं, उनके लिए क्या क्या ज़रूरत पड़ेगी, उस चीज़ों के बारे में मैं इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ। इस काढ़े को बनाने के लिए हमें काली मिर्च, पान, गुड़, तुलसी और अजवाइन की ज़रूरत पड़ेगी। अब एक कढ़ाई में ज़रूरत के हिसाब से पानी ले लीजिएगा, जिसमें काली मिर्च जो कि ब्लैक पेपर भी कहते हैं उसे डाल लीजिएगा और उसको उबालने दीजिएगा। काली मिर्च एक ऐसा इंग्रेडिएंट है दोस्तों जो अपने सेहत में सर्दी को कम करता है। पेपर के उबालते ही अजवाइन का पत्ता ले लीजिएगा, जो कि ऑरिगेनो लीव्स भी बोलते हैं, उसे डाल लीजिएगा। ये अजवाइन का पत्ता हम इसलिए यूज़ करते हैं कि खांसी और सर्दी के लिए बहुत बढ़िया है दोस्तों। इसे 1 ईयर ओल्डर मतलब 1 साल से बढ़कर बच्चे को भी दे सकते हैं इसका रस। ये जो इतना महत्वपूर्ण आयुर्वेदिक मेडिसिन है, इसको अच्छी तरह से उबलने दीजिएगा दोस्तों, जो कि इसका पत्ते का जो रस है वो बाहर निकल आए और जो पानी का कलर है जो चेंज हो सके। अगला इंग्रेडिएंट तुलसी ले लेते हैं, उसे भी उबलते हुए पानी में डाल लेते हैं। थोड़ा उबलने दीजिएगा, उसे भी थोड़ा टाइम दीजिएगा। तुलसी जो कॉमनली अपने एरिया में मिलता है, लोकल जगह पे आसपास, वही टाइप का तुलसी बस हो गया। अच्छी तरह से उसे ज़रा मिला लीजिएगा। तुलसी एक ऐसा हर्ब है दोस्तों जो अपने शरीर की गंदगी यानी इम्प्योरिटीज़ को बाहर निकालता है, इसलिए उसे इतना शुद्ध माना जाता है। ये जो हर्बल वाटर है, ये साधारण सर्दी और ज़ुकाम के लिए, जो कोरोना के अलावा इस क्लाइमेटिक कंडीशन के दौरान आता है, उसके लिए है। अगला पान का पत्ता ले लीजिएगा, जिसे बीटल लीव्स कहते हैं, उसे भी डाल दीजिएगा और अच्छी तरह से बॉईल होने दीजिएगा। आप देख सकते हो दोस्तों, मैंने काली मिर्च यानी ब्लैक पेपर को बिना स्मैश किए हुए डाला है। आप चाहे तो स्मैश करके डाल सकते हो, या फिर जिन्हें इसका टेस्ट और ज़रा चिलीनेस लाइक करते हैं वो पेपर पाउडर भी डाल सकते हैं, जो कि सेहत के लिए और अच्छा है। अगला जो हम मिक्स करने वाला है जैगरी, जो कि गुड़ बोलते हैं हिंदी में। ये शक्कर से कई गुना बेहतर है दोस्तों, हेल्थ वाइज भी और टेस्ट वाइज भी। इसे ज़रा मिक्स कर लीजिएगा ताकि गुड़ ज़रा अच्छी तरह से गल जाए। हम गुड़ इसलिए मिला रहे हैं जो कि हर्ब का रस है, उसकी टेस्ट को मीठा बनाने के लिए, जो कि बच्चे लोग पसंद करें दोस्तों। अब ये हर्बल वाटर रेडी है दोस्तों। इसका कंजम्पशन आप देखोगे तो 1 से 1.5 स्पून बच्चों के लिए, और अडल्ट के लिए है तो फिर आधा ग्लास या फिर उससे कम। आपको ये पूरी तरह बॉईल हो चुका है, ये कैसे पता चलेगा कि इसके फ्रेगरेंस या फिर स्मेल की वजह से, और इसके ऑर्डर या फिर कलर, उसकी वजह से पता चलेगा कि पूरी तरह से अच्छी तरह से बॉईल हुआ है कि नहीं। इस हर्बल वाटर को 2 दिन सुबह शाम कंज्यूम कीजिए। अगर आपको फिर भी कोई रिज़ल्ट ना मिले तो फिर आप ज़रूर डॉक्टर के पास कंसल्ट कीजिएगा दोस्तों। अगर आपको और कोई टिप्स या नेचुरल रेमेडीज़ की ज़रूरत है तो कमेंट में बताइएगा दोस्तों। थैंक यू।